ऋतु क्रिएशन में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं दादी माँ के नुस्खे। ये है तुलसी का पत्ता, जिसको हमें कूट लेना है अच्छे से, और कूटने के बाद उसका रस अलग से निकाल लेना है। और है हल्दी नहीं, अदरक का टुकड़ा है जिसको हमने लिया हुआ है, उसको भी हमें कूट करके ऐसे ही रस उसका भी निकाल लेना है। जो कि छोटे बच्चों को सर्दियों के दिन में जो खांसी होती है, सर्दी होती है, उसके लिए बहुत अच्छा तरीका है, जिससे डॉक्टर के पास ले जाना भी नहीं पड़े और इसमें इलाज घर में भी अच्छे से हो जाए। ये अदरक भी कूट लिया है हमने और इसको भी निचोड़ लूँगी। अदरक थोड़ा कम लेंगे क्योंकि अदरक तीखा होता है, इसलिए थोड़ा कम लेके कूटेंगे। और अब हम इसमें मिला लेंगे शहद थोड़ा ज़्यादा रखिएगा ताकि बच्चे को तीखा ना लगे और ईज़िली वो पी ले। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और छोटे बच्चों को पिला लेंगे।